आज होने वाला है नेचर से मेकअप। आप ये फुल वीडियो देख लो और हम कमेंट्स के मजे लेते हैं। वाओ बनाना ढंग से वीडियो तो बनाना। वाओ भुक्कड़ इंसान। गाइस ये फ्री बुटॉक्स हो सकता है लेडीज के लिए। सारे मधुमक्खी आके बैठ के फ्री बुटॉक्स देंगे। गाइस ये तो बंदर का पिछवाड़ा लग रहा है। लेट्स सी कमेंट्स की क्या बोल। मेकअप 0.1%, आहा हा ओवर एक्टिंग 99.9%, ब्यूटीफुल रॉन्ग, ओवर एक्टिंग की दुकान।